दूसरी तरफ का समुद्र है ये लंडन ब्रिज का दूसरी तरफ की साइड, वेस्ट की तरफ की साइड। वो हम पहले ईस्ट की तरफ थे, अब वेस्ट की तरफ आए हैं, लेकिन अभी बारिश हो रही है तो मैं यहाँ थोड़ा दूर खड़ी होकर बना रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे ये है तो इससे ओट मिल रही है मेरे को, वरना बारिश में हो जाएंगे हम। ये ज़्यादा साफ़ है, उसमें तो फिर भी गंद थी थोड़ी। ये लोग बाग कुत्ते घुमा रहे हैं। ये घर देखो कितने मस्त मस्त प्यारे प्यारे कलरफुल छोटे छोटे गांव के जैसे घर है ना। और उधर झील है एक मस्त, यहाँ पे ये झील है ना। और ये देखो यहाँ पे बैठने की कितनी लंबी दूर तक पूरा गोलाई में जगह है। उधर बालू का बीच है पूरा। सही है।